नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल डंके की चोट पे में आपका तहे दिल से स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे हिचकी की समस्या से चाहिए निजात तो अपनाएं ये घरेलू नुस्खे के बारे में। इस वीडियो को लास्ट तक देखें। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे YouTube चैनल डंके की चोट पे तुरंत सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी वाले वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं। हिचकियां अचानक से शुरू होती है और लंबे वक्त तक लोगों के लिए परेशानी बनी रहती है। कई बार गले में कुछ फंस जाने या मौसम में होने वाले बदलाव के कारण हिचकी शुरू हो जाती है। हिचकियां अचानक से शुरू होती है और लंबे वक्त तक लोगों के लिए परेशानी बनी रहती है। कई बार गले में कुछ फंस जाने या मौसम में होने वाले बदलाव के कारण हिचकी शुरू हो जाती है। इन हिचकियों से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे काफी असरदार साबित हो सकते हैं। काली मिर्च। अगर काफी लंबे समय से हिचकी से परेशान हैं तो काली मिर्च हिचकी रोकने में आपकी काफी मदद कर सकती है। हिचकी को रोकने के लिए 3-4 काली मिर्च के दाने और थोड़ी सी चीनी को मुंह में रख लें। इसे थोड़ी देर के लिए मुंह में रखें। इससे हिचकी थोड़ी देर में ही रुक जाएगी। नींबू। नींबू हिचकी रोकने में काफी काम आ सकता है और ये घर में आसानी से मिल भी जाता है। कई बार देखा गया है कि अल्कोहल के सेवन से हिचकी शुरू हो जाती है। इसे रोकने के लिए नींबू का 1/4 टुकड़ा मुंह में डालें। इससे थोड़े समय बाद ही हिचकी बंद हो जाएगी। शहद। हिचकी रोकने के लिए शहद भी काफी काम की चीज है। हिचकियां जब शुरू होती है और रुकने का नाम भी न ले तो 1-2 चम्मच शहद खा लेना चाहिए। इससे तुरंत ही हिचकी आनी बंद हो जाती है। चॉकलेट पाउडर। चॉकलेट तो हर किसी को पसंद है, लेकिन चॉकलेट पाउडर हिचकी को रोकने में काफी असरदार साबित होती है। हिचकी के दौरान चॉकलेट पाउडर खाने से हिचकी रुक सकती है। अगर चॉकलेट पाउडर ना मिले तो कोई भी कैंडी खा सकते हो। ऐसा इसलिए कि इससे ध्यान भटके में मदद मिलेगी और हिचकी रुक जाएगी। चीनी। हिचकियां रोकने के लिए चीनी भी काफी काम आ सकती है। जब भी हिचकी शुरू हो तो तुरंत 1 चम्मच चीनी का सेवन करें। इससे थोड़ी देर में हिचकी आना बंद हो जाएगी। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर जैसी जगहों पर शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक हमारा YouTube चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।